लोगों को लगता है चिकन बनाना बहुत ही बड़ा काम है, बट नॉट एनी मोर विद दिस रेसिपी। ये मैरिनेट मेरा फेवरेट है, ये सबके साथ जाता है। इसको बनाने में आपको लगेगा हार्डली 5 मिनट, और आप इसे जितना लंबा मैरिनेट करेंगे उतना जूसी बनेगा ये। और कुक करने में लगेंगे सिर्फ 15-20 मिनट मैक्स। और अगर आप मेरी तरह एयर फ्रायर में बना रहे हो तो बस डालो और रिलैक्स करो। आप इसे यूज कर सकते हैं टू मेक पिज्जा, बर्गर, सैंडविचेस, रोल्स एंड इवन बटर चिकन। अब बताओ, है ना ये इजी मजेदार रेसिपी? अगर आप है चिकन लवर तो ये रेसिपी कर लो सेव और बनाओ चिकन घर पे।